They are prokaryotic organisms. That is, they belong to kingdom prokaryota. और कल हमने prokaryota and eukaryota में फर्क बताया, what is difference between prokaryota and eukaryota. और main difference आप ये याद रखेंगे, prokaryota and eukaryota. This bacteria belongs to prokaryota. And prokaryota में DNA not associated with proteins, stone protein, not associated with histone protein. This is the most distinguishing feature between prokaryotes and eukaryotes. For eukaryotes, where DNA associated with histone protein, and because of association of DNA with histone protein, yahan par DNA thickening ho jati hai. And chromatin material is formed. Chromatin material is formed. और यहाँ पे इन prokaryotes DNA की thickening नहीं हो जाती है. And prokaryotes lack membrane bound organelles. The only structure prominent in prokaryotes are mesosomes. ये है important सब उनके लिए. Mesosomes are bacteria are characterized by having cell wall. This feature brings them closer to plants. बैक्टीरिया को सेल वाला होता है, बट सेल वाला बैक्टीरिया इज नॉट लाइक दैट ऑफ प्लांट. एंड सेल वाल के अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, एंड प्लाज्मा मेम्ब्रेन हैज इनवेजिनेशन, यानी अंदर की तरफ इनवेजिनेशन होती है. दोज इनवेजिनेशन आर कॉल्ड मीजोसोम्स, एंड मीजोसोम्स आर प्रोमिनेंट स्ट्रक्चर्स ऑफ बैक्टीरिया. और इट इज बिलीव दैट मीजोसोम्स में एनर्जी सिंथिसिस होती है, रेस्पिरेशन होती है. And bacteria are omnipresent. They are present everywhere. कोई आप एक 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 blind faith आप लोगों ने आप में अपने में develop की है, blind faith. आप God को भी omnipresent कहते हैं. God is not omnipresent. Allah is not omnipresent. Allah is an arsh. Allah इतना छोटा नहीं है कि Allah को हर जगह present होना चाहिए. यानी God is not omnipresent. Bacteria are omnipresent. Bacteria को अपना रसूख दिखाने के लिए, अपना असर दिखाने के लिए हर जगह होना जरूरी है. और अल्लाह को दुनिया चलाने के लिए हर जगह होना जरूरी नहीं है. वो कुन फयकुन पे डिपेंड करता है. एंड सो अल्लाह इज नॉट omnipresent. Bacteria are omnipresent. Allah is an arsh. यानी बैक्टीरिया है सेल वाल. सेल वाल इज मेड अप ऑफ प्लांट्स में सेल वाल इज मेड अप ऑफ प्लांट्स में सेल वॉल इज मेड अप ऑफ सेलुलोज. लेकिन बैक्टीरिया में सेल वॉल इज मेड अप ऑफ पेप्टाइडोग्लाइकॉन. दे आर अ काइंड ऑफ म्यूरिन्स एंड लाइपोपॉलीसेक्राइड्स. दीज आर पॉलीसेक्राइड्स एंड लिपिड्स कंजुगेटेड. ये हमने कल पढ़ा था. बहुत सारी चीजें बैक्टीरिया में क्रोमोजोम नहीं बनते हैं, बिकॉज क्रोमोजोम तब बनते हैं जब डीएनए की थिकनिंग हो जाती है. डीएनए इज मोस्ट थिकनड एट मेटाफेज ऑफ मायोसिस और माइटोसिस. मायोसिस या माइटोसिस आर टू काइंड ऑफ सेल डिवीजन है. और उनके मेटाफेज में डीएनए इज मोस्ट थिकेंड. और राइबोसोम का राइबोसोम्स ऑफ प्रेजेंट इन केस ऑफ यूकेरियाटा एज वेल एज प्रोकेरियाटा. बट यूकेरियाटा में राइबोसोम टू टाइप्स होते हैं. ATS in general cytoplasm, and 70S in two organelles of eukaryotes. 70S ribosomes होते हैं दो organelles में, एक mitochondria में, एक chloroplast में, यहाँ पर prokaryotes में one type of ribosome होते हैं, they are 70S. और ribosome का feature एक common है. Ribosomes are membraneless organelles, चाहे ये prokaryotes के हो या eukaryotes के हो. And ribosomes are protein factories. Ribosomes में protein synthesis हो जाती है. Ribosomes provide the sites for synthesis of protein. Besides, they provide enzymatic reactions too that are involved in synthesis of protein. और mesosome की बात हमने कही है. These are invagination on the plasma membrane. About nutrition, most bacteria are heterotrophic and some bacteria are autotrophic and possess a kind of chlorophyll. इसको हम bacteria chlorophyll कहते हैं. Bacteria can be motile or can be non-motile. यानी some bacteria move by having flagella and other bacteria do not move.
they do not have flagella but are drifted away, by currents of wind, by currents of water, etc. And the most common method of multiplication in bacteria is binary fission. Binary fission is division of one cell into two cells. यानी दिस इज बाइनरी फिशन, एक इन्वेजिनेशन हो जाती है और बैक्टीरिया में ट्रू काइंड ऑफ माइटोसिस नहीं है और ट्रू काइंड ऑफ मायोसिस, बैक्टीरिया में माइटोसिस या मायोसिस नहीं है बट एक सिंपलर टाइप ऑफ डिवीजन है बैक्टीरिया में, दैट इज कॉल्ड एमाइटोसिस। ये आप सब याद रखेंगे, बैक्टीरिया में एक सिंपलर काइंड ऑफ डिवीजन है, दैट इज कॉल्ड एमाइटोसिस। यहाँ पर माइटोसिस, इसको भी आप क्रॉस मारेंगे, मायोसिस को भी आप क्रॉस मारेंगे, और मायोसिस का होना वहां पर जरूरी होता है वेयर देयर इज रिडक्शन ऑफ डिवीजन और फॉर्मेशन ऑफ गैमीट, क्योंकि बैक्टीरिया में क्रोमोजोम है ही नहीं, बैक्टीरिया में एक सिंगल क्रोमोजोम है, वो डीएनए फ्रॉम एंड टू एंड सर्कुलर डीएनए होता है, डीएनए इज नॉट एसोसिएटेड विद प्रोटीन, हिस्टोन प्रोटीन, एंड सो देयर इज नो थिकनिंग ऑफ डीएनए बैक्टीरिया, इसलिए यहाँ पर क्रोमोसोम्स की डुप्लीकेशन उस तरह जिस तरह थिकनिंग होती है इन केस ऑफ यूकेरियोट्स, यहाँ पर ऐसा नहीं होता है, एंड दे हैव अ सिंपलर काइंड ऑफ डिवीजन, इसको हम एमाइटोसिस कहते हैं। एंड ट्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बैक्टीरिया में नहीं है, बट एक प्रिमिटिव काइंड ऑफ रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया इज प्रेजेंट, उसको हम जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन कहते हैं, और जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन इन बैक्टीरिया अकर्स बाय थ्री मेथड्स, कंजुगेशन, ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसडक्शन। ये चीज़ें हमने कल पढ़ी थी, मैं रिपीट कर रहा हूँ, कंजुगेशन, ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसडक्शन, थोड़ा थोड़ा मैं इसको फिर से बताऊँगा क्योंकि दीज आर इम्पोर्टेंट थिंग। बैक्टीरिया में ट्रू काइंड ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यहाँ नहीं है, यहाँ पर सेक्सुअल ऑर्गेनिज नहीं है, यहाँ पर गैमेट फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन एक जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक बेसिक फंडामेंटा है, एक बेसिक कंसेप्ट है कि जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन होनी चाहिए, वो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन बैक्टीरिया में भी होती है, एंड इट इज ऑफ थ्री टाइप्स, एक तो कंजुगेशन है, एक तो ट्रांसफॉर्मेशन है, एंड थर्ड वन इज ट्रांसडक्शन। और इनमें क्या फर्क है, कॉमनलिटी दैट इज सिमिलरिटी बिटवीन ऑल द थ्री मेथड्स ऑफ जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन इज दैट इन ऑल थ्री टाइप्स जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन ऑकर्स, दैट इज जीन्स आर इंटरमिंगल्ड, जीन्स मिक्स होते हैं एंड हाइब्रिड जीन्स आर फॉर्मड। और अब कंजुगेशन, ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसडक्शन में क्या फर्क है, कंजुगेशन में टू बैक्टीरिया कम इन टू कंटैक्ट, दो बैक्टीरिया कंटैक्ट में आ जाते हैं एंड टू डिसफॉर्म, दैट इज कॉल्ड कंजुगेशन टू, एंड वन बैक्टीरिया जेनेटिक मटीरियल ट्रांसफर टू द अनदर बैक्टीरिया, जिस बैक्टीरिया से जेनेटिक मटीरियल ट्रांसफर हो जाएगा उसको प्लस कहेंगे, प्लस स्ट्रेन, और जिसमें ट्रांसफर हो जाएगा उसको माइनस स्ट्रेन कहेंगे, एंड इट ऑकर्स, दिस ट्रांसफर ऑकर्स टू ए ट्यूब, इसको हम कंजुगेशन ट्यूब कहते हैं, एंड यहाँ पर ये जो जेनेटिक मटीरियल जिसमें था इट विल एंटर इनटू दिस माइनस स्ट्रेन, एंड इन दिस होस्ट स्ट्रेन देयर रिकॉम्बिनेशन विल टेक प्लेस, दिस डीएनए विल हाइब्रिडाइज दिस डीएनए। और अब रहा ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन में एक बैक्टीरिया ऑब्टेन जेनेटिक मटीरियल फ्रॉम द सराउंडिंग मीडियम, से एक बैक्टीरिया ऑब्जर्व करते हैं जेनेटिक मटीरियल, जिस तरह आपने जेनेटिक्स में पढ़ा है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में टू प्रूव दैट जेनेटिक मटीरियल इज डीएनए और समथिंग एल्स, वहां पर ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट ऑन ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ते हैं जिसमें वो एवरलेंट स्ट्रेन ऑफ निमोकोकस बैक्टीरिया ट्रांसफॉर्म हो जाती है इनटू वायरोलेंट स्ट्रेन, उसका एवरोलेंट दैट वाज नॉट कॉजिंग न्यूमोनिया वो उसको चेंज हो जाती है, वो वायरोलेंट बन जाती है बाय मीन्स ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, यानी वहां पर वो बैक्टीरिया ऑब्टेन अब्सॉर्ब्स द जेनेटिक मटेरियल फ्रॉम द मीडियम। नाउ ट्रांसडक्शन, ट्रांसडक्शन में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल देयर आर टू बैक्टीरिया, वन इज बैक्टीरिया ए एंड अदर इज बैक्टीरिया बी, एंड व्हाट हैपेंस, ए वायरस ट्रांसफर जेनेटिक मटीरियल फ्रॉम ए टू बी और वाइसी वर्सा और फ्रॉम बी टू ए, इट इज बाई वायरस, एंड देयर आर सो मेनी वायरसेस दैट फीड ऑन बैक्टीरिया एंड दोज वायरसेस आर कॉल्ड बैक्टीरियोफेजेस, उन वायरसेस को हम बैक्टीरियोफेजेस कहते हैं, बैक्टीरियोफेज इज नॉट बैक्टीरिया,
Bacteriophage is a virus. It phage means eat. Bacteria means bacteria. Those viruses that feed on the bacteria are called bacteriophages. And there are so many bacteriophages. We have T2 anti-immune bacteriophages. TR anti-immune bacteriophages. TR में आता है T1, T3, T5. T1 में आता है T2, T6, T4. These are odd immune bacteriophages and they have tadpole-like structure. They infect one bacteria and obtain genetic material from that bacteria and transfer that genetic material to another bacteria. And this type of transfer of genetic material from one bacteria to another bacteria by a virus is called a transduction. And bacterial shapes. There are so many shapes of bacteria. Rod-shaped bacteria are called coccus. And when there are two spheres, it is called a diplococcus. When there are four spheres, it is called a tetracoccus. When the coccus, when they are in chains, it is called a streptococcus. When these are in clusters, as a groups, it is called staphylococci. When they are in eights, as eight mein hote hain, four niche aur four upar, eight mein hote hain, then they are called sarsine. For example, sarsine and lutea. Yeah, these are shapes of bacteria. Yahan par ye rod shaped bacteria is called a bacillus. Spherical bacteria are called coccus. Cocci is pilular, coccus is singular. Rod shaped bacteria bacillus, pilular is bacilli, and these are spiral shaped bacteria, spirillum bacteria are vibrio. Asha, ye slide aap phir se dekhenge. These are various shapes of bacteria. Asha, bacilli are rod shaped bacteria. Agar do honge, do rods end to end, we call diplobacillus. Jis tarah hum wahan pe diplococci, yahan par bhi diplobacillus. Comma shaped bacteria is called, for example, aise comma jo English mein aap comma likhte hain, vibrio cholerae causes cholera. It is a comma shaped bacteria. We have spirillum, spiral shaped bacteria, and some bacteria are like cork screw spiral, usi tarah hote hain. A special group of spirillum are there, which are called spirochetes. Spirochetes are long, slender, and flexible. For example, spirillum volutans. Bacteria which often change their shape, this is important. These are called cornibacterium. Ye bade suar iratuk sabak. Kal ka humne revise kiya. Ye, this is slide, most important slide. Ye, this is rod shaped bacteria yahan par. Ye ho gaya bacillus. This is spherical round shaped bacteria. It is called coccus. Cellular have cocci. And this is dunoid. And bacillus as well as coccus. Isko hum kehte hain coco bacillus. Kyunki ye dono hai, mixed hybrid hai ye. Bacillus ka bhi thoda thoda. Gol gol bhi thoda thoda. Rod shaped bhi thoda thoda. This is fusiform bacillus. Yani yahan par ye at the end is tapering. Is tarah aap cambium mein ek cell padte hain. Isko hum fusiform cell kehte hain. Ek minute. Acha. This is super. Ye wala. This is super. Chemistan kya sach video yalai. Kin audio chus yalai. Disturb hota hu main. Ye audio sare check karo. बंद करो बहुत खत्म करना है इसको हमें आगे लेना है ऑडियो वीडियो बंद करो अच्छा यह इलांगेटेड स्पाइरल इसको हम कहेंगे स्पाइरोचीट बैक्टीरिया दिस इज स्पाइरल शेप्ड स्पिरिलियम दिस इज विब्रियो शेप्ड कामा शेप्ड यहां पर कोकस है यहां पर बेसिलस है यहां पर फ्यूजिफॉर्म है फिर से इसको रिवाइज करो और एक बार फिर से रिवाइज करो एक बार केमिस्ट्री क्या सच है वीडियो या लाइव ऑडियो या लाइव मैं
پنوی کلس دوا تہم تل تم بیان سمرن جہانگیر کون ہے سمرن جہانگیر اپنا ویڈیو مائک بند کرے پلیز سمرن جہانگیر جس نے ہاتھ اٹھایا ہے اس کو بولو میوٹ کرے میوٹ سمرن جہانگیر کو بس بس کرن مسا مسا اچھا ٹھیک ہے اکنامک امپورٹینس آف بیکٹیریا اگر اکنامک امپورٹینس آف بیکٹیریا پہ جائیں گے تو ہمارے پاس ایک بیکٹیریا ہے جس کو ہم کہتے ہیں نائٹروجن فکسنگ بیکٹیریا امپورٹینٹ سب اٹینشن رکھو پلیز ایک بیکٹیریا ہے اس کو ہم کہتے ہیں نائٹروجن فکسنگ بیکٹیریا نائٹروجن فکسنگ بیکٹیریا فوٹو سنتھیسس کے بعد آفٹر فوٹو سنتھیسس موسٹ امپورٹینٹ بایولوجیکل پروسیس جو دنیا میں ہوتی ہے دیٹ از نائٹروجن فکسیشن بایولوجیکل نائٹروجن فکسیشن ڈی این ایف بایولوجیکل نائٹروجن فکسیشن اور آپ ڈفرینٹ سائیکلز پڑھتے ہو ان کو ہم کہتے ہیں بایو جیو کیمیکل سائیکل بایو جیو کیمیکل سائیکل بایو جیو کیمیکل سائیکلز میں کیا ہوتا ہے بایو جیو کیمیکل سائیکل جس طرح کاربن سائیکل ہے نائٹروجن سائیکل ہے فاسفورس سائیکل ہے سلفر سائیکل ہے دیٹ از دیز مٹیریل سائیکل بٹوین لیونگ آرگنیزم اینڈ دا ابایوٹک انوائرمنٹ کاربن کاربن دیکھیے ایک لیونگ آرگنیزم میں کاربن آ گیا لیونگ آرگنیزم کی ڈیتھ ڈیکے ہو گئی کاربن ہیز انٹرڈ انٹو دا راکس انٹو دا سوائل سب اسٹریٹم اور into ocean from where it is again obtained by living organism it enters into atmosphere as carbon dioxide which is in form of biomolecules it enters living organisms it leaves living organisms this constitutes the carbon cycle isi tarah nitrogen cycle hai hamare body mein ya living organisms mein nitrogen ek aham constituent hai aur hame nitrogen chahiye hi chahiye for nitrogen is a structural element نائٹروجن از فریم ورک ایلیمنٹ نائٹروجن ہمارا فریم بناتا ہے باڈی کا یا باقی آرگنیزم کا اینڈ نائٹروجن کا رول ہے بہت سارے انزائمز میں اور نائٹروجن چاہیے ہی چاہیے پانی کے بعد کاربن کے بعد نائٹروجن از موسٹ لمیٹنگ فیکٹر فار پلانٹ گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ پلانٹس کو گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ کے لیے کاربن کے بعد نائٹروجن زیادہ چاہیے کاربن کے بعد نائٹروجن زیادہ چاہیے اور نائٹروجن کی سائیکلنگ ہونی چاہیے اور نائٹروجن سائیکل میں بیکٹیریا کا ایک اہم رول ہے ہمارے پاس کچھ بیکٹیریا ہے دیٹ آر کالڈ نائٹروجن فکسنگ بیکٹیریا ان میں رائزوبیم ہے سرفرست رائزوبیم آکرز ان ایسوسیشن ود دا روٹس آف لیگیومنس پلانٹس ایک فیملی ہی ہے لیگیومنیسی فیملی ان کے پلانٹس کے روٹس کے ساتھ یہ رائزوبیم ایک راڈ شیپڈ بیکٹیریم ہوتا ہے اینڈ اٹ فکسز نائٹروجن فرام دا ایٹماسفیئر اور وہ یہ جو لیگیومنس پلانٹس ہے یتھ منز پی پلانٹ مسور پلانٹ دال ویل کل مونگ پلانٹ رازما پلانٹ بینز والے وہ ان میں چن ول پلانٹ چن کل ان کے روٹس میں نائٹروجن فکسیشن ہوتی ہے اور وہ انرچ کرتے ہیں سوائل کو بائی نائٹروجن اینڈ وی ہیو نائٹریفائنگ بیکٹیریا دیٹ از دے فکس دا نائٹروجن ان میں نائٹروسوموناس ہے نائٹروبیکٹر ہے رائزوبیم ہے ایزوبیکٹر ہے ان میں سم آر فری لیونگ سم آر ان سمبایوٹک ایسوسیشن سم آر امونیفائنگ بیکٹیریا دیٹ از دے کنورٹ دا نائٹریٹ ٹو امونیا یہ یہاں پر امپورٹنٹ ہے این او ٹو نیگیٹو از نائٹرائٹ یہ آپ یاد رکھیں گے ایسے ہی یہ کیمسٹری بڑی ایکسٹینسو ہے اس میں ہم ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے این او تھری نیگیٹو از نائٹریٹ اینڈ این ایچ تھری پازیٹیو از امونیا اور پلانٹس موسٹلی ابزارب نائٹروجن ان فارم آف این او تھری نیگیٹو یہ بہت ہی بڑھیا آبجیکٹو ہے پلانٹس ریڈلی ابزارب نائٹروجن ان فارم آف نائٹریٹ اور دیئر از اے رول آف بیکٹیریا ان کنورژن آف نائٹرائٹ ٹو نائٹریٹ ٹو امونیا ٹو نائٹروجن آکسائڈ آکسائڈس آف نائٹروجن دیٹ گو بیک ٹو دا ایٹماسفیئر دیٹ از سائیکلنگ آف نائٹروجن ٹیکس پلیس بائی مینز آف بیکٹیریا اینڈ نائٹروجن سائیکل از امپارٹنٹ سائیکل اینڈ بایولوجیکل نائٹروجن فکسیشن از second most important biological process occurring after photosynthesis
Bacteria are used in production of food. For example, soy sauce. Pediococcus एक बैक्टीरिया है, ये सोय सॉस बनाता है. चीज लैक्टोबैसिलस की स्पीशीज है. विंजर साइंटोबैक्टर विंजर बनाता है, ये किचन में होता है. बैक्टीरिया आर आल्सो यूज्ड इन वेरियस इंडस्ट्रीज. रेटिंग एक प्रोसेस है राइटिंग टू लूजन द फाइबर्स फ्रॉम प्लांट्स. प्लांट्स में फाइबर होते हैं, बास्ट फाइबर्स है. बास्ट फाइबर फ्लोएम फाइबर्स इंपॉर्टेंट है. बास्ट फाइबर्स यानी दीज आर फ्लोएम फाइबर्स. ये प्लांट से फाइबर हासिल करते हैं फॉर कमर्शियल पर्पजेस. रुतबा अब आ रही है क्लास में, क्लास तो नसब चली गई. अच्छा, रेटिंग में प्लांट्स की एक प्रोसेस, इन प्लांट्स को हम एक प्रोसेस करते हैं उसको हम रेटिंग कहते हैं. रेटिंग आर ई टी की आई एन जी रेटिंग यानी वो प्लांट्स उनकी ब्रांचेस को हम पानी में रखते हैं. व्हेन दे सॉफ्टन एंड दीज बैक्टीरिया हेल्प इन सॉफ्टनिंग ऑफ फाइबर्स. फॉर एग्जांपल ये रेटिंग में जो वो फाइबर्स वहाँ से सॉफ्ट हो के हम इनको निकालने में बैक्टीरिया इट बिकम ईजियर टू गेट दोज फाइबर्स फ्रॉम दीज प्लांट्स. व्हेन बैक्टीरिया इन्वॉल्व बैक्टीरिया क्लॉस्ट्रिडियम फैल्सिनियम है, क्लॉस्ट्रिडियम पैक्टिनोवोरम है. दीज हेल्प इन obtaining fibers from plants. Industrial production of organic compounds. Acrylic acid है, propylene है, glycol है. Bacillus species are involved in industrially important compounds. Bacteria in dairy products. अगर lactic acid bacteria न हो, lactobacillus, जोम दूध curd नहीं होगी, पनीर नहीं होगी. They are involved in dairy products. Bacteria in production of vitamins. हमारे intestinal colon में एक बैक्टीरिया है, दे हेल्प इन फॉर्मेशन ऑफ बैक्टीरिया दी विटामिन B12 जिसको हम कोबालामिन कहते हैं. एस्चर्चिया का रोल है यहाँ पर इंफॉर्मेशन ऑफ दोज विटामिन B12, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, राइबोफ्लाविन, इसमें बैक्टीरिया का रोल है. अगर हमारे इंटेस्टाइन्स में ये बैक्टीरिया का फ्लोरा कम हो जाएगा तो वो एक अलार्मिंग सिचुएशन है. वी नीड टू टेक द फूड्स दैट विल एनरिच द बैक्टीरियल फ्लोरा इन आवर इंटेस्टाइन. अगर कंसी एस्चर्चिया कोलाई गेट्स कम इंटेस्टाइनस में देमिस गेट्स डिहाइड्रेशन और वो डिहाइड्रेशन से मर भी सकता है. और इतना रोल है टू कीप आवर इंटेस्टाइनल हेल्थ. बैक्टीरिया हैव इंपॉर्टेंट रोल. फॉर एग्जांपल एस्चर्चिया कोलाई. बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन एक तो है बाइनरी फिशन. इसमें क्या होता है, सिंगल बैक्टीरियल सेल डिवाइडेड इनटू टू इक्वल सेल्स. जब इनिशियली ये बैक्टीरियल सेल इट रीच से क्रिटिकल साइज वॉल्यूम रेशियो, इसका एक क्रिटिकल मास हो जाता है, ये एक साइज तक पहुंच जाती है. एंड एट दिस साइज इट कैन नॉट मेंटेन इटसेल्फ. ये इतनी बड़ी हो जाती है कि अंदर वाला जो मटीरियल है इट कुड नॉट मेंटेन इटसेल्फ क्योंकि इसका एरिया जो बाहर है वो कम है. तो एब्जॉर्ब द मटेरियल एंड टू मेंटेन इट स्टेडी स्टेट, एक कांस्टेंट स्टेट मेंटेन करने के लिए. सो एट दिस स्टेज इट हैज रीच्ड ए क्रिटिकल साइज एंड इट डिवाइड्स. दिस क्रिटिकल साइज जो ये क्रिटिकल साइज में पहुंच जाता है इट इज ए सिग्नल फॉर द बैक्टीरिया टू डिवाइड. बैक्टीरिया डिवाइड हो जाता है एंड इन्वेजिनेशन आकर्स. एंड दिस इन्वेजिनेशन आकर्स इन द मिडल. एज अ रिजल्ट इज दिस इन्वेजिनेशन डीपनेस. ये इन्वेजिनेशन अंदर चली जाती है एंड फ्रॉम वन बैक्टीरिया टू बैक्टीरिया आर फॉर्मड. दिस इज पेरेंटल बैक्टीरियल सेल. दिस इज पेरेंट बैक्टीरियल सेल. इट हैज फॉर्मड टू बैक्टीरियल सेल्स. दिस बैक्टीरिया अगेन फॉर्म्स टू. दिस बैक्टीरिया अगेन फॉर्म्स टू. यहाँ पर एक चेन रिएक्शन जैसी बन गई जो आप फिजिक्स में एक चेन रिएक्शन पढ़ते हैं. आप न्यूक्लियर फिशन में चेन रिएक्शन जब हैवी न्यूक्लियर फॉर एग्जाम्पल यूरेनियम 238 ब्रेक हो जाता है थोरियम एंड कैंथाइड प्लूटोनियम, वो अगेन ब्रेक हो जाते हैं और वहाँ पर एक चेन रिएक्शन सेटअप हो जाती है बाय न्यूट्रॉन्स. दोज न्यूट्रॉन्स ब्रिंग अबाउट द फिशन ऑफ हैवियर न्यूक्लियर. यहाँ पर भी ये चेन रिएक्शन देखिए. दिस द मल्टीप्लीकेशन ऑफ बैक्टीरिया. कितने सारे बैक्टीरिया बन गए विथ इन शॉर्टर स्पान ऑफ पीरियड. क्योंकि किसी बैक्टीरिया का जनरेशन टाइम सिर्फ 20 मिनट्स है. E. coli का E. coli in 20 minutes formed.
न्यूअर बैक्टीरिया, यानी सिर्फ 20 मिनट्स में ये नया बैक्टीरिया बनाता है, इसको हम जनरेशन पीरियड कहते हैं, जनरेशन पीरियड। अच्छा, जो सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है, दिस इज इम्पॉर्टेंट, जो बैक्टीरिया में डीएनए होता है, इट इज सर्क्यूलर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए ऑफ बैक्टीरिया, इट अंडरगोज रेप्लिकेशन वेयर बोथ द स्ट्रैंड सेपरेट एंड न्यू कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड्स आर फॉर्मड ऑन द ओरिजिनल स्ट्रैंड्स। रिप्रोडक्शन का फंडा ही यही है, रिप्रोडक्शन का बेसिस ही यही है कि एट डीएनए लेवल देयर शुड बी रेप्लिकेशन, वन डीएनए शुड फॉर्म टू डीएनए। हमारे पास अब 10 मिनट रह गए, कोशिश करेंगे। अच्छा, जो बैक्टीरिया में एक सर्कुलर डीएनए होता है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, ये अनवेड होके इसमें रेप्लिकेशन हो जाती है, बोथ स्ट्रैंड सर्व ए कंप्लीट और उन पे नया स्ट्रैंड बनते हैं। सो फ्रॉम दिस वन सर्कुलर डीएनए टू डीएनए आर फॉर्मड एंड दीज टू डीएनए एंटर इनटू टू बैक्टीरियल सेल्स, दस टू बैक्टीरिया आर फॉर्मड फ्रॉम पेरेंटल बैक्टीरिया। एक्चुअली व्हाट हैपन्स, इट इज द डीएनए रेप्लिकेशन एट मॉलिक्यूलर लेवल दैट अकर्स इन द बाइनरी फिशन इन द रिप्रोडक्शन। ये जो न्यूली डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल है, दैट इज द इंसिपिएंट न्यूक्लियस, दे आर द इनिशियल न्यूक्लियस, दे आर देन डिस्ट्रीब्यूटेड इनटू टू सेल्स एंड एक स्पिंडल जैसा बनता है, एंड माइटोसिस की तरह। एक्चुअली यहाँ पर माइटोसिस नहीं है, क्योंकि इन एक्चुअल माइटोसिस देयर आर सो मेनी स्टेजेस, वो हम पढ़ते हैं, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलोफेज। यहाँ पर हियर आर नॉट स्टेजेस लाइक दैट, दिस इज यहाँ पर ये डीएनए है, इसकी रेप्लिकेशन हो जाती है, टू मॉलिक्यूल्स बनाता है, एंड यहाँ पर इन्वेजिनेशन हो जाती है, एक स्पिंडल जैसा बनता है, टू बैक्टीरिया आर फॉर्मड एंड द टू डीएनए मॉलिक्यूल्स एंटर द टू डॉटर सेल्स, टू डॉटर सेल्स। इसका फोटोग्राफ उठाएंगे, दिस इज सिंपलेस्ट टर्म बाइनरी फिशन। बाइनरी फिशन एक रैपिड प्रोसेस है, बाइनरी फिशन इज ए रैपिड प्रोसेस एंड सेल अंडरगो डिवीजन एट एन इंटरवल ऑफ 20 to 30 मिनट्स। 20 or 30 मिनट्स में डिवीजन हो जाता है, डिवीजन बिकम ग्रेजुअली स्लोअर विथ टाइम, डिवीजन कम हो जाता है, क्योंकि मीडियम में जहाँ पर बैक्टीरिया का डिवीजन होता है वहाँ कुछ टॉक्सिक सब्सटेंसेस एकोमुलेट होते हैं, इसलिए बैक्टीरियल का ग्रोथ, अब जब हम अलग पढ़ते हैं बैक्टीरियल ग्रोथ, वी स्टडी बैक्टीरियल ग्रोथ एंड ए मॉडल फॉर दैट बैक्टीरियल ग्रोथ इज एस शेप्ड कर्व। ऐसे पहले बैक्टीरियल ग्रोथ स्लो हो जाता है, फिर ये एक्सपोनेंशियल बन जाता है बहुत फास्ट, फिर ये फिर स्टेशनरी बन जाता है, यानी एस शेप्ड कर्व। एट दिस स्टेज जो इसका बैक्टीरिया का सराउंडिंग मीडियम होता है उसमें क्या होते हैं, टॉक्सिक सब्सटेंसेज एक्युमुलेट होते हैं, और जो ये न्यूट्रिशनल मीडिया होता है इसका सराउंडिंग में वो कम पड़ता है, उसमें न्यूट्रिशनल क्वालिटी घट जाती है, और एनवायरमेंट की कैरिंग कैपेसिटी आ जाती है, एंड दिस कैरिंग कैपेसिटी लिमिटेड द ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया। यानी एट दिस स्टेज इट इज एक्सपोनेंशियल ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया, it then stabilizes and becomes constant, it does not increase that. Initially it is lag phase, slower phase, this is exponential phase, we call it log phase, agar kisi ne math padha hoga log, and this is stationary phase, S phase. These are three stages of bacterial growth, and bacteria reproduce by conidia. Ye jo conidia hai, conidia formation takes place in filamentous bacteria. जो फिलामेंटस बैक्टीरिया होते हैं लाइक स्ट्रिप्टोमाइसिस, स्ट्रिप्टोमाइसिस एक फिलामेंटस बैक्टीरिया है एक्चुअली, स्ट्रिप्टोमाइसिस आर नॉट फंगाई, या आपको कन्फ्यूजन रहता है कि स्ट्रिप्टोमाइसिस आर एक्चुअली द फिलामेंटस बैक्टीरिया, और फिलामेंटस बैक्टीरिया में दे रिप्रोड्यूस बाय फॉर्मेशन ऑफ कोनिडिया। व्हाट कोनिडिया आर, यहाँ पर स्पेशल फिलामेंटस बन जाते हैं ऐसे, और एट द टिप सेल्स आर कट ऑफ बाय डेवलपमेंट ऑफ चैप्टा, सेल्स कट हो जाते हैं चैप्टा के डेवलप होने से, एंड दीज स्पेशल सेल्स आर कॉल्ड कोनिडिया, कोनिडियम इज सिंगुलर एंड कोनिडिया आर प्लुरल, कोनिडिया देन व्हेन दे डिटैच दीज कोनिडिया जर्मिनेट एंड अगेन फॉर्म द बैक्टीरिया। द जहां पर ये कोनिडिया बनते हैं, जिस ब्रांच पे बनते हैं और फिलामेंट पे बनते हैं, दैट इज कॉल्ड कोनिडियोफोर। ये है, दिस इज फॉर्मेशन ऑफ कोनिडिया।
यहाँ पर ये कोनिडिया बनता है, यह है स्ट्रिप्टोमाइसिस, स्ट्रिप्टोमाइसिस, यहाँ पर ये कोनिडियोफोर है, यहाँ पर कट हो जाते हैं ये कोनिडिया। दिस कोनिडिया है पोटेंशियल टू फॉर्म न्यू बैक्टीरिया, फिलामेंटस बैक्टीरिया, दिस इज ए बडिंग बैक्टीरिया, ये आप याद रखेंगे बडिंग बैक्टीरिया, रोडोमाइक्रोबियम एग्जाम्पल है ये, रोडोमाइक्रोबियम यहाँ पर बड जैसे बनते हैं, एंड दीज बॉडीज डिटैच टू फॉर्म न्यू बैक्टीरिया एंड बडिंग। बडिंग में आपने ये रोडोमाइक्रोबियम वेनीला पढ़ा, दूसरी एग्जाम्पल है हाइपोमाइक्रोबियम वल्गेर, हाइपोमाइक्रोबियम वल्गेर यानी एक स्वेलिंग जैसी बड बन जाता है, एंड दैट बड गॉड गेट डिटैच्ड, एंड दैट डिटैच्ड बड गिव्स राइज टू न्यू बैक्टीरिया, दीज आर सिस्टस, सिस्टस हम यहाँ भी अपने जिसम में भी सिस्टस देखते हैं, कालस मन सियासी शासन बने मन खोरस तम सिस्ट खसान, इसी तरह सिस्टस बनते हैं बैक्टीरिया में, सिस्टस आर फॉर्मड बाई डिपोजिशन ऑफ एडिशनल एयर अराउंड द मदर वॉल, अगर ये बैक्टीरिया है इसके सराउंडिंग में अराउंड में एक वॉल डेवलप होता है, एक लेयर डेवलप होता है, दैट हेल्प्स दिस बैक्टीरियल सेल टू टाइड अवर अनफेवरेबल कंडीशन, और इट हेल्प्स इट टू पेरिनेट, इट हेल्प्स इट टू पेरिनेट, टू अंडरगो रेस्ट, टू अंडरगो डॉर्मेंट पीरियड, एंड व्हेन फेवरेबल कंडीशन आर रिटर्नड दिस सिस्टम इज ब्रेकन, दिस सिस्टम इज ब्रोकन, एंड दिस बैक्टीरिया इज अगेन रिलीज्ड एज न्यू बैक्टीरिया, एंड टू दिस कैटेगरी वी हैव azobacter, azotobacter, and endospore formation. Spores are formed during unfavorable environmental conditions like desiccation and starvation. जब बाहर nutritional medium नहीं रहता है and starvation होती है and desiccation होती है, बाहर environment में dryness आ जाती है, as spores are formed within cell. जिस तरह अंदर cell में बहुत सारे spores बनते हैं, they are called endospores. सेल में ही अंदर स्पोर्स बन जाते हैं, दैट इज व्हाई दे आर कॉल्ड एंडोस्पोर्स, एंड एंडोस्पोर फॉर्मेशन इज ए मोड ऑफ रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, दीज आर एसेक्सुअल मोड्स, ओनली वन स्पोर। अब आ रहे हैं लोग एस्मोक्लो क्लास वन कल टाइम मिनट छ, अच्छा कल टाइम मिनट छ क्लास अस वन साइकिल टाइम नफर وین سائیکل تین نفر خبر ویس تین کتنے ہم اچھا کرکرے کھیون اچھا اینڈوسپور دے آر فارمڈ انڈر ان فیوریبل کنڈیشن یہ سیل کے اندر بن جاتے ہیں اونلی ون سپور از فارمڈ ان بیکٹیریل سیل دس از امپورٹنٹ ایک ہی اینڈوسپور بنتا ہے بیکٹیریل سیل میں آن جرمنیشن گیوز رائز ٹو بیکٹیریل سیل اگین تمہن تان کوکر رٹنا یہ لوگ شور کر گھر چھوٹے کوکر چاننا آدھا رت بنیا اکیس منٹس کیا پڑے نہیں سم اینڈوسپور فارمنگ بیکٹیریا کچھ اینڈوسپور بنانے والے بیکٹیریا ایک ہے گرام پازیٹیو بیکٹیریا میں بیسلے ہے یعنی ان کی شیپ راڈ شیپڈ ہوتی ہے اس میں اوبلیگیٹ ایروبس ہے obligate aerobes ho gaye wo bacteria that have aerobic respiration and they cannot have another respiration they have only aerobic respiration they cannot substitute this aerobic respiration and when air becomes limiting they cannot live ye me kehna roje kya that is why these are called obligate aerobes aur inme endospore banta hai for example bacillus subtilis agar kabhi dangerous question aa jayega aapko ye batana padega ki bacillus subtilis aerobic hai ya एनोरोबिक है इसका आंसर है बेस्ट इट इज ऑब्लिगेट एरोबिक इसको हमेशा एयर चाहिए फॉर रेस्पिरेशन और दूसरा है बेसलेस एंथ्रेसिस इट कॉजेस एंथ्रेक्स बेसलेस एंथ्रेसिस इसी तरह ऑब्लिगेट एनोरोबस है ये भी एंडोस्पोर बनाते हैं इनको एयर कभी भी नहीं चाहिए फॉर रेस्पिरेशन फॉर एग्जांपल क्लॉस्ट्रिडियम टैटेने क्लॉस्ट्रिडियम टैटेने इट इज कैजुअल ऑर्गेनिज्म फॉर टैटेनस टैटेनस tetanus is thus a bacterial disease caused by clostridium tetani and clostridium tetani is an anaerobic bacteria not only anaerobic bacteria but obligate anaerobic bacteria aur ek hai clostridium botulinum causes food poisoning ye food poisoning karta hai humne aur dusra hai ye the bacillus these are rod shaped bacteria bacillus bacillus subtilis bacillus anthracis aur clostridium tetani Clostridium botulinum ye hai bacillus aur this Clostridium tetani and Clostridium botulinum are these are
Obligate anaerobes, baseless subutilis and baseless anthraces are obligate aerobes. That is, they always require air for respiration. अब कोकई में यानी spherical bacteria में आता है स्पोरोसार्सिना, सार्सिना में सार्साइन, सार्साइन में 8 कोकस होते हैं, 8 कोकस सार्साइन। अब ग्रैम नेगेटिव, ये थे सारे ग्रैम पॉजिटिव। ग्रैम स्टेनिंग हम करते हैं बैक्टीरिया में फॉर देयर क्लासिफिकेशन। वी हैव ग्रैम पॉजिटिव बैक्टीरिया एंड ग्रैम नेगेटिव, वो अलग सबक है। अब ग्रैम नेगेटिव में है बेसलस यानी रॉड शेपर्ड, ऑक्सिला बर्निटी,